हेलो एवरीवन एंड कॉडम कार्बी आंगलोंग। आज का वीडियो जो है ना वो बहुत ही स्पेशल वीडियो है, क्योंकि आज इस वीडियो पे हम अनबॉक्सिंग करने वाला है। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, क्या चीज़ है वो मैं आप लोग को वीडियो में दिखा दूंगा। तो आप लोग वीडियो कंटिन्यू रखिएगा, देखते रहिएगा, आप लोग को पता चल जाएगा कि अनबॉक्सिंग क्या करने वाला हूँ मैं अभी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बोल देना चाहता हूँ कि जितना भी अभी नया व्यूअर है, आप लोग मेरा चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब वो सामने वो आई बटन भी होगा वो भी दबा दीजिएगा, और हो सके तो शेयर भी कर देना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले ये वाला अनबॉक्सिंग करेगा। अभी देखते हैं इसमें क्या है। चलिए देखिए, हम बोलते हैं क्या चीज होगा यहाँ पे, देखने से पता चलेगा ना। पैकिंग भी बहुत अच्छा से पैकिंग किया हुआ है। ये कैमरा ट्राइपॉड है गाइस, ये देखिए कैमरा ट्राइपॉड। चलिए खोलते हैं, अंदर में देखते हैं। ओ गाइस, ये देखिए, ये है कैमरा का ट्राइपॉड। चलिए अभी नेक्स्ट क्या देखेगा वो देखेगा हम क्या चीज़ है। ये अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ओके गाइस, ये माउंट होगा। चलिए ये बाद में खोलते हैं हम लोग। पहले इसमें क्या क्या है देखते हैं। ये क्या चीज़ होगा। तो ये हेलमेट में जो लगाता है वो बाद में हम देखा देगा कहाँ पे लगाएगा। चलिए अभी और एक चीज़ है, तो ये माइक एडाप्टर, गोप्रो का माइक एडाप्टर है। तो चलिए और एक चीज़ है वो खोलते हैं, हम दिखा देगा आप लोग को। वो ये 12 चीज़ है। चलिए देखते हैं खोल के। तो गाइस, ये बैग है यार। बाद में हम आप लोगों को देखा लेगा कि ये क्या चीज़ का बैग है। तो पहले हम लोग कैमरा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। मेरा पास जो है वो GoPro Hero 6 का है। देखिए ये है मेरा GoPro Hero 6। तो इसमें जो भी सेटअप है हम सब ऑर्डर किया हुआ है। तो आप लोग को बाद में